क्या होता है, हमारी गाड़ी में बेल्ट की नॉइज़ रुक रुक के आती है, कभी कंटिन्यूस नॉइज़ नहीं आती। थोड़ी देर आवाज़ आई फिर बंद हो गई, थोड़ी देर आवाज़ आई फिर बंद हो गई। तो ये नॉइज़ मेक श्योर हो सकती है कि आपके एसी की हो, क्योंकि गाड़ी का एसी कभी भी कंटिन्यूस नहीं चलता, कंप्रेसर वो ऑन ऑफ होता रहता है। जब भी वो ऑन होएगा तो वो नॉइज़ आएगी, और जैसे ही कंप्रेसर बंद हुआ वो नॉइज़ बंद हो जाएगी। ये जो दिख रहा है ये आपका एसी कंप्रेसर है। इसके आगे जो मैग्नेट कॉइल है वो ऑन होती रहती है और रुकती रहती है, लेकिन जो पुली है वो कंटिन्यूसली घूमती रहती है। इससे आप पता लगा सकते हैं कि आपका एसी ऑन होने पे बेल्ट की आवाज़ आ रही है, ऑफ होने पे भी बेल्ट की आवाज़ आ रही है।